नमस्कार, मैं सुनील कुमार AWPL फाइटर रामगढ़ से। जी, एक बेहतरीन रिजल्ट आने के चलते आज हम रामगढ़ से 30 किलोमीटर दूर गोला क्षेत्र में कामता में हम आए हैं। तो क्या रिजल्ट है आप सुन लीजिए दादाजी से। दादाजी, आपको कब से खांसी था? कम से कम 2 बरस 3 बरस से था। 2-3 बरस से खांसी था। तो आपका खांसी जो आज ठीक हुआ, कैसे हुआ? ये दवा खाने से हुआ है। दवा खाने से हुआ है। जी दादाजी जो बोल रहे हैं आप लोग ध्यान दीजिए, ये कप डॉग AWPL का, ये कप डॉग का रिजल्ट है। मात्र 2 फाइल में दादाजी का जो शिकायत था खांसी का, वो पूरा तरह से ठीक हुआ। तो हम दादाजी, आप क्या चाहते हैं कि और लोग ठीक हो कि नहीं हो? हर आदमी ठीक हो। हाँ, तो लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए सबों को? जी सबों को लेना चाहिए कि नहीं? हाँ, लेना चाहिए खांसी वाला को। हाँ, खांसी वाला को दादाजी बोल रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं। जी देखिए, इनको रिजल्ट मिला। और ये जो भी आज हो पाया है, हम संजीव गुरु जी का धन्यवाद देते हैं, जो आज AWPL का रचयिता है। उनका इतना ईमानदार नेतृत्व, प्रोडक्ट में सर रिजल्ट ऐसे नहीं आता। उनका एक स्नेह प्यार है जुड़ा हुआ, जो कि आज घर घर में लोगों को इतना बेहतरीन रिजल्ट मिल रहा है। और दादाजी का आगे सेहत ठीक रहे, इसलिए हम इन्हें दिए थे च्यवनप्राश। च्यवनप्राश ले रहे हैं ना जी? तो ये पारस डॉग है हमारा, जो ये रेगुलर ले रहे हैं आप इनको। इसीलिए मैं इसको प्रोवाइड किया कि ताकि दादाजी आगे सेहतमंद रहें, और ये इन्हें कोई भी छोटा मोटा बीमारी तो अब छुएगा ही नहीं। और इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा है। दादाजी इसको ले रहे हैं तो फ़ायदा हो रहा है कि नहीं? फायदा हो रहा है। जी, फ़ायदा हो रहा है। तो दोस्तों, हमारा वीडियो बनाने का मात्र मकसद ये है कि जिनके घर में बूढ़े बुजुर्ग हैं, और कोई भी अगर वो खांसी से परेशान या किसी तरह से लाइफ डिजीज से परेशान हो, तो ज़रूर AWPL पर भरोसा करें। यह प्लेटफॉर्म एक नेक नियत के साथ तैयार किया हुआ प्लेटफॉर्म है, जो 7 साल में इतना ग्रोथ किया है कि मत पूछे। आज इसीलिए मैं भी आज चल के वहाँ से यहाँ आया रिजल्ट के लिए। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों आप लोग भी ये प्लेटफॉर्म के माध्यम से, AWPL के माध्यम से आप अपने सेहत को सुधारें और लोगों के भी सेहत को सुधारें। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, ताकि हमारे लोग जो है, हमारा देश जो है स्वस्थ भारत बन सके, समृद्ध भारत बन सके। धन्यवाद।